नमस्कार दोस्तों, ये ओरिजिनल की विंडो एसी है डेटन की। इसमें दिक्कत ये आ रही है कि यह कंप्रेसर आवाज़ बहुत ज़्यादा करता है। 5 मिनट चलने के बाद कंप्रेसर में से तेज़ आवाज़ आने लगती है। तो आज हम इसका कंप्रेसर चेंज करेंगे। जो हम इसका कंप्रेसर लेके आ गए हैं, कोलपेड कंपनी का कंप्रेसर है, वो हम इसमें लगाएंगे। इसकी पाइपें 2 सेक्शन और डिस्चार्ज दोनों पाइपें गर्म करके हम इसे निकाल लेंगे। तो अब हमने इसकी दोनों पाइपें निकाल ली हैं बाहर और कंप्रेसर को बाहर निकालेंगे। इसके 3 बोल्ट है, तीनों बोल्ट खोल के अब ये कंप्रेसर लगाएंगे कोलपेड कंपनी का, डेटन का। उठा ना, अभी तो गर्म होनी है। ये निकल गया है। दोस्तों ये कभी जीता नहीं, इसलिए हमने तो कंप्रेसर को यहाँ पे लगा दिया है। हॉल इसके मैचिंग हुए नहीं, तो पुराने वाले जो जहाँ पे टिके थे वहाँ से ग्राइंडर से काट दिया गया और नए हॉल यहाँ पे निकाले गए और इसमें फिट लगा दिए गए। ये पुराना वाला कंप्रेसर है। हॉल नहीं मैचिंग होने की वजह से हमें दूसरे हॉल निकालने पड़े। अब करेंगे वेल्डिंग। बस चलो ऊपर लगाया आ जाए पहले लगा लिया था। बस चलो कर दे डाटे यहाँ पर लगा लेते। तो दोस्तों यहाँ से हमने ब्रेजिंग कर दी है। यहाँ से ये पिन वो लगा दिया है और हम कंप्रेसर से प्रेशर भर रहे हैं। इसके अंदर 300 का भरेंगे। मैंने बोतल काट ले वो नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने ये प्रेशर भर दिया है 200। चलो कंप्रेसर अभी प्रेशर चल रहा है और अब इसकी लकीर चेक कर लेते हैं। चलो नहीं देखो हवा ले रही ले ठीक है। तो यहाँ से इसके यहाँ क्या है, यहाँ पे इसके जहाँ जहाँ पे इसके ब्रेजिंग किए वहाँ पे इसके देख लेना हमें।
बारीकी से जांच करनी है। बस से उसके अंदर गैस भरेंगे। तो अब हम इसे आधा या 1 घंटा वैक्यूम करेंगे। वैक्यूम करने के बाद हम इसमें गैस चार्जिंग करेंगे। R22 गैस डालेंगे इसके अंदर। इसके हम एम्पीयर मीटर लगाएंगे। गैस आ चुकी है। तो उसका क्लिपिंग करेंगे कि कितनी ठंडी हवा आ रही है। देखते हैं।